सलाद उसकी जरूरत याद समझ कानून मोहम्मद और कानून मुस्तफा कलानी साहब कारी मोहम्मद अहमद रजा मदनी मोहम्मद मोहसन मोहम्मद अबैद रजा नज वाले मोहतरम हजरत अल्लामा मौलाना अल हाफिज़ुल क़ारी कारी मोहम्मद नवाज कलानी साहब जो नमाज़े जनाज़ा के अंदर शिरकत करके सवाबे दरायन हासिल करेंगे। ऐलान दोबारा सुनिए फैन तो ले लेना कारी मोहम्मद रसानी फैन तो शॉट ले लेना कारी फैन तो शॉट ले लेना फैन तो नमाज़े जनाज़ा के अंदर शिरकत करके सवाबे दरायन हासिल करेंगे। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। नहीं हजे स्कूल नहीं पहुंचे स्कूल के पीछे खड़े ना होंगे दुनिया कौन सा मेरा आज का स्कूल वाला पीछे कराना स्कूल के बीच ही आ गया आ गया वाले स्टार का नाम सुनिए
ਜਗਦੀਸ਼ ਦਾ ਜਵਾਬ ਮਮਨ ਨਵਾਜ਼ ਸਿਲਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਆਪਣੀ ਜਾਮਿਆ ਮਸਜਿਦ ਦੇ نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد جنہوں نے قرآن پاک حفظ کروایا ہے سینکڑوں شاگرد ہیں ان کے اور ترجمہ تفاسیر وغیرہ صرف حفاظ کرام ہی نہیں حافظہ بھی ہیں دائیں بائیں جتنے بھی گاؤں ہیں تقریباً کوئی گاؤں ایسا نہیں ہوگا جہاں ان کے شاگرد اور شاگردہ نہ ہوگا بہت دین کا کام کیا انہوں نے بچپنا سے لے کے اب تک استاد العلماء میں تو یوں کہوں گا استاد الحفاظ استاد العلماء حضرت علامہ مولانا محمد نواز جیلانی جو کہ آج اس دنیا کو خیر باد کر چکے ہیں شخصیت نہیں تھے یہ بہت اہم اور بہت خاص شخصیت ہے میں بندہ نچیز بھی الحمدللہ ان کی زیر نگرانی ان کی تربیت میں الحمدللہ قرآن پاک حفظ بھی کیا ترجمہ بھی پڑھا تفاسیر بھی پڑھی ہیں تو میری دعا ہے اللہ پاک ان پہ غریق رحمت فرمائے سبحان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کل من علیہ فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام صدق اللہ العظیم وبلغنا رسوله النبي الكريم الامين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما درود و سلام کا نذرانہ ساتھ پیش کر لیجیے السلام و السلام علیک یا سید یا رسول اللہ و علیک و صحابک یا سید یا حبیب اللہ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا جو اس کی شان کے لائق ہے عرض کرنے کے بعد نبی اکرم رحمت دو عالم نور مجسم شفیع معظم احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور درود و سلام کا نذرانہ پیش کرنے کے بعد آپ کے علم میں ہے کہ ابھی حضرت کی میت یہاں نہیں پہنچی اس لیے دوست جو پیچھے کھڑے ہیں اگر آسانی سے بیٹھ سکتے ہیں تشریف رکھیں کوئی بزرگ ہیں تو آگے آ جائیں کرسیاں موجود ہیں باقی جوان اور ساتھی جو تشریف رکھنا چاہیں بیٹھنا چاہیں بیٹھ جائیں کھڑے ہونے میں آسانی ہے لیکن پوری توجہ کے ساتھ چند گزارشات اپنے دلوں میں اتاریے اور وہ بتاتے ہیں انشاءاللہ وہ بڑے اختصار کے ساتھ جو اپنا تعلق اپنے مالک سے جوڑ لیتے ہیں پھر وہ ان کا مقام اس طرح بن جاتا ہے قرآن فرماتا ہے فذکرونی اذکرکم تم میرا ذکر کرو میں تمہارے چرچے کر دوں گا عام ترجمے آپ پڑھیں گے تو وہاں تو یہ ملے گا تم میرا ذکر کرو میں تمہارا ذکر کروں گا لیکن عاشقوں کے امام نے جو ترجمہ کیا اس کے اندر ذرا غور فرمائیے کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ تم میرا ذکر کرو تم اپنی طاقت کے مطابق میرا ذکر کرو گے جواب دیکھنا کہ میں تمہارے پھر چرچے کر دوں آپ ہسٹری دیکھ لیں نبی اکرم رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کو آپ پڑھ دیجئے جو جو اللہ کا ذکر کرتے گئے
उसके प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी का पटा जिन्होंने गले में डाला, आज 10 सदियां होने को है, आज भी लोग दाता दाता के नारे लगा रहे हैं। कौन लगवा रहा है, क्यों लग रहे हैं? सदियां गुजर गई, आज लोग अब्दुल कादिर के नारे लगा रहे हैं। उनका जन्नत का बाग है, इसकी शरह करते हुए शेखुल हदीस पीरे तरीकत अलामा मोहम्मद इलियास हज़ारवी अलैहि रहमा, आपको याद होगा गांव वाले मौजूद हैं, किबला शेखुल हदीस भी और मुरादरे इस्लाम अलामा खुशी मोहम्मद रजवी साहब, और मैं खुद उनके साथ आपके गांव में हाजिर होता रहा, और अलामा नवाज केलानी साहब का जो दरस व तदरीस की खिदमात का सिलसिला सा खुद हमने अपनी आंखों से देखा, और सैकड़ों तलबा तालिबात उनसे फैजयाब होते रहे। तो किबला शेखुल हदीस इस हदीस की शरह करते हुए फरमाया करते थे कि लोग बागों में जिंदा लोग जाया करते हैं, मुर्दा लोग नहीं जाते, क्योंकि मोमिन की कब्र जन्नत का बाग है। तो इधर इंसान आंख बंद करके कब्र में जाता है, उधर हुजूर के गुलाम को वो जिंदगी मिलती है। जजा सजा तो इंसान को मिलनी ही है, मोमिन की शान ये है कि उसकी कब्र हद नजर वसी हो जाती है, जन्नत के गलीचे बिछ जाते हैं और रोशनियां उसकी कब्र में आ जाती हैं। ये मोमिन की शान है। तो जो एक इतने फाज़े कराम के उस्ताद बन के गए, इतने उलमा की रहनुमाई करते रहे, और खुद उनके उनकी औलाद माशाल्लाह वो आलिम हैं। अभी ये चंद साल हुए हमारे पास, ये 2 साल पहले उनके साहबजादे मौलाना अहमद रज़ा ने दौरा हदीस पढ़ा, और माशाल्लाह अब वो खिदमत दीन की सरंजाम दे रहे हैं। उनकी अपनी नेकियां तो हजरत के साथ गई हैं, उनके ये बेटे उनके शागिर्द जब तक दीन का काम करते रहेंगे, ये उनके लिए सदका जारिया है। जितना लेकिन 3 चीजें दुनिया के जाने के बाद भी बाकी रहती हैं, जो इंसान सदका जारिया करके जाता है, खुद चला गया जब तक वो सदका जारिया का किया हुआ, वो पीछे पैसा या वो काम जो कर गया था लोग फायदा उठाते रहेंगे, सदका जारिया बना के जाने वाले को सवाब मिलता रहेगा। दूसरी चीज मेरे आका ने इरशाद फरमाई कि जाने वाला चला गया और वो इलम छोड़ गया, जब तक वो इलम का पढ़ना पढ़ाना रहेगा तो दुनिया से जाने वाले को उसका सवाब कब्र में भी मिलता रहेगा। और तीसरी चीज, जो नेक औलाद छोड़ के गया, खुद तो चला गया, जब तक पीछे उसकी नेक औलाद है उनके लिए सिलसिला आमाल का सवाब का जारी है, उनके नामा आमाल में उनकी औलाद की नेकियों का भी, और पीछे उनके जितने भी शागिर्द हैं उनका पढ़ना पढ़ाना भी उनके लिए ये मुफीद होगा और उनके दर्जात की बुलंदी का सबब बनेगा, और उनकी यादें कायम रहती हैं, उनका नाम बाकी रहता है, उनके तस्करे बाकी रहते हैं। जिस तरह आज दाता अली हजमेरी का नाम है, ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी का नाम है, आज बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर का नाम है, आज हमारे हुजूर मुहद्दस आजम पाकिस्तान और उस अगली जिंदगी की तैयारी करना होगी। कब्र के लिए आज हमने सामान बनाना है, वो क्या है? नमाज तो पढ़ती ही है, पढ़नी है, और बाकी अरकान जो इस्लाम के वो पूरे करने हैं, उसके बाद अपने ताल्लुकात अल्लाह की रजा के लिए करने हैं। जब हमारा रिश्ता बंदे के साथ इसलिए अच्छा होगा कि अल्लाह की मखलूक है, तो फिर ये ताल्लुक इतना मजबूत होगा कि कल क्यामत में भी काम देगा। आज उनके शागिर्द और उनके मोहब्बत करने वाले लोग यकीनन कल क्यामत को उनके लिए ये मुहतरम अलामा साहब जो है वो उनकी बख्शिश का सामान बनेंगे। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए, और जितने दोस्त अहबाब उलमाए कराम आए हैं अल्लाह सब की हाजिरी कबूल फरमाए, और उनके साहबजादे मौजूद हैं अल्लाह ताला इन्हें सब्र दे और अपने वालिद के रखे। मैं गुजारिश करूंगा कि जितने उलमा मशायख सादात तशरीफ लाए हैं, सिर्फ वो पहली साफ में जहाँ पे ये चेयर आगे लगी हुई है, यहाँ पे बाकी बड़ी मेहरबानी सारे आबाद, जनाजा तब पढ़ा जाएगा आप पीछे आबाद जाएं, जनाजे के साथ पीछे मैयत के साथ आने वाले भी हैं वो सारे दोस्त आबाद पीछे तशरीफ ले जाए, आगे पहुँच जाना चाहिए। पहली साफ में सिर्फ सादात और उलमा मशायख,
मीडिया के सिर्फ दोस्त अहबाब खड़े होंगे यहाँ पे और दीगर दोस्त सारे पीछे तशरीफ ले जाएं, बड़ी मेहरबानी। अभी जो अहबाब खड़े नहीं हो सकते उनसे गुजारिश करूंगा सफों में खड़े हैं तो वो थोड़ी देर के लिए बैठ जाएं, क्योंकि आज जनाजा पढ़ाना था हुजूर वालिद गिरामी किबला आपके मुर्शिद खाना हुजूर पीर सैयद अजमत अली शाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह आपके लख्त जिगर, तो वो कुछ मैं अर्ज करांगा घड़ी जड़ी बड़ी सादत वास्ते है। तो पहली सब जिस तरह बरादर फरमा रहे सन कि तो किबला मौलाना आबिद साहिब आप जनाजा दे जो जनाजे तो पहले ड्यूटी इंशाल्लाह अदा करते हैं आप अहबाब बल्कि तशरीफ रख ही लो। अज मैं पता थोड़े तो कपड़े खराब होने ने लेकिन एक दिन कब्र च भी जाना है, ये मिट्टी तो कौन बचेगा। रसूलुल्लाह दे गुलाम का जनाजा देखो, ये मौला अली दे गुलाम का जनाजा जे छेरा भी कितना खुशनुमा और मुस्कुराहट। अज मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार करना है, बाकी अज के सारे फराइज किबला कारी साहब अदा करते हैं। तो उलमा मशायख पहलियां समझ आ जाए, बाकी बात तशरीफ रख लें, इन्नी देर खड़े होना मुनासिब नहीं, तशरीफ रख लो, थले तशरीफ रख लो, इस तरह सफा बढ़िया तशरीफ रख लो। ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم। दुरूदे पाक आवाज़े बुलंद सल्लल्लाहु अलैका या शह का दाग दे के चले लहद में इश्क़ के रुखे चले अंधेरी रात सुनी थी चराग ले के चले अंधेरी रात सुनी चराग लेके चले तेरे गुलामों का नक्शे कदम है हे खुदा सके जो ये सुराग ले के चले
वो क्या बहक सके जो ये सुराग ले के चले, अंधेरी रात सुनी थी चराग ले के चले, जिना बने सीने में ये चार बाग ले के चले, रजा किसी सगे तैबा के पांव भी चूमे, रजा किसी पीछे तशरीफ ले जाएं, उलमाए किराम और सादात किराम के अलावा पहली सदर में तशरीफ ना रखें मेहरबानी फरमाकर। के सहाबा से भी वफा करना, जहां आले रसूल से मोहब्बत का दर्श दिया वहां ये भी कहा है हर सहाबी ये नबी जन्नती जन्नती का नारा भी इन्होंने बुलंद किया है, कि सहाबा के भी वफादार रहना, नबी की आल के भी वफादार रहना, यही वो पैगाम देते हुए चले गए। अल्लाह तबारक व तआला इसी में मुश्किलात आई जो हुए लेकिन वो डटे रहे आखिर तक हुजूर के सहाबा और अहले बैत की, उन्होंने नमूज पे न कंप्रोमाइज किया और ना किसी मामले के अंदर दबे। सबसे बढ़ के अहले सुन्नत के अंदर जो मामला उठा कि उनकी इज्जत पे हमारी इज्जतें कुर्बान हो जाएं, मेरे हुजूर के वो सहाबी जिनके ऊपर सुन्नी नुमा भी लानतान करते हैं, लेकिन अलामा साहब ने मसले के रजा पे चलते हुए टंके की चोट पे दर्ज दिया कि हजरत सैयदना अमीर मुआविया हो या हजरत अबू सुफियान हो, हजरत हिंदा हो, कोई भी नबी का सहाबी हो, हम उनकी इज्जत पे कोई कंप्रोमाइज कर सकते नहीं। कोई लौमत लाइन की परवाह किए बगैर, किसी पीर फकीर की परवाह किए बगैर उन्होंने डंके की चोट पे हुजूर के सहाबा और अहले बैत की मोहब्बत का दर्स दिया। कायम रहोगे इंशाअल्लाह, इसी मोहब्बत में कायम रहना है, यही आला हजरत का पैगाम है, यही सुन्नियत है, यही मसला की रजा है, यही मेरा इमाम का पैगाम है। अल्लाह ताला अलामा साहब की इन खिदमात को कबूल फरमाए। सुबह 9 बजे खत्मे पाक आगाज हो जाएगा, 10:30 बजे दुआ है। अब ये नहीं कि दुआ के टाइम आए, आप इतनी बड़ी शहादत मिले तो आए, पढ़ाई लेके जो भी आप बड़ी मोहब्बतों से जैसे आए, 9 बजे इंशाल्लाह खत्मे पाक का प्रोग्राम शुरू हो जाएगा, 10:30 बजे दुआ है। अब आप सब में सीधी फरमाएं, मैं उनके बड़े साहबजादे
उनसे गुजारिश करूंगा कि वो आए और इंशाल्लाह नमाज जनाजा वही पढ़ाएंगे। आप अहबाब सफों को सीधा भी और सब मुसलमानों को ज्यारत होगी। अलामा कंजुरुल्लाह अलामा काशिफ इकबाल मदनी साहब और बहुत इतनी तादाद है उलमा की और सदा की, मैं किसका नाम लूँ और किसका न लूँ। आज तो इतने इतने जिज्जत उलमा मेरी दावत इस्लामी मेरी जमात अहले सुन्नत अलामा चिश्ती साहब अलामा शहबाज साहब और किसी तादाद में कबीर साहब दिगर बहुत तशरीफ फरमा है और अमीर अहले सुन्नत की दुआएं सिद्ध याबी के लिए भी और ताजीदी भी हम अल्हम्दुलिल्लाह इसमें शामिल हैं। की जो वसीयत थी वो अलामा आबिद साहब आपको फरमा देंगे, सफ़े दुरुस्त कर लें और डॉक्टर जहीर चट्ठा साहब पहली साफ में तशरीफ लाएं सामने। मैं फर्दन फर्दन तो नाम नहीं किसी का ले सकता क्योंकि कसीर उलमा है कसीर तादाद में और अगर किसी की दिल आजारी हुई हो तो अल्लाह रसूल के लिए माफ़ कर दें, जिसकी नहीं भी हुई वो भी कहते मैंने अल्लाह रसूल के लिए माफ़ किया। उस्ताद मोहतरम ने दोस्ती भी अल्लाह रसूल के लिए रखी है और दुश्मनी भी अल्लाह रसूल के लिए रखी है, लेकिन मतकादा बशरियत अगर किसी के दिल में उनके बारे में कोई बात हो तो अल्लाह की रजा के लिए माफ़ कर दें और अगर किसी ने लेना देना हो तो उनके साहबजादगान यहाँ पे तशरीफ फरमाए हैं, बाद में उनके साथ रब्ता कर लें। अखां जदों मीठियां आप सब सामने हो जाए, अखां जदों मीठियां अखां जदों मीठियां सफा छोड़ो यार सफा बस सफा ना दुरुस्त है इंतजार है एक मिनट में जना दो इंशाल्लाह एक मिनट बाद। अखां जदों मीठियां जमाना मैनू रोवेगा अपना ते अपना जगाना मैं रोवेगा जब नाम दिसया मैं खारा नू मैं खाले विच ए जाम टूट जाएंगे मैं खाना मैं रोवेगा जाम टूट जाएंगे तो अल्लाह तजीब कर जनाजे की नियत अल्लामा तबीर मदनी साहब बताएं और इंशाल्लाह से सबको सीधा कीजिए ताकि नमाज अदा की जाए। ठीक हो गया जनाजे के बाद इंशाल्लाह ज़ियारत होगी तो सभी अहबाब ज़ियारत के साथ ताकि कामा भी बरकरार रहे और ज़ियारत भी हर एक हो जाए सभी अहबाब ज़ियारत करके जाए। अगर से आप सफा में रहें उलमा और मशाइख एक मिनट में इशारा ज़ियारत कर लेंगे साथ ही आपको बुला लिया जाएगा और कोई भी सैयद पिछले सफ में ना हो, कोई भी सैयद सदाते ग्राम का खारिज बच्चे क्यों ना हो वो पहली दूसरी सफ में हो, उलमा भी पहली दूसरी सफ में तशरीफ लाएं। मोबाइल सभी हवा बंद कर लें, पूरी उम्र कुरान और हदीस का सबक दिया, जैसे आज मनाजिर जनाजे के देखने को मिल रहे हैं कि यहाँ उनकी कोई शुदाई नहीं थी, अल्लाह रसूल का दीन पढ़ाया और अल्हम्दुलिल्लाह आप मैं बहुत राजी हूँ कि आपने जनाजे का हक अदा कर दिया है। हकीकत यह है कि ये मेरे अल्लाह का और मेरे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खास फजल करम है उन पर। तो कुछ जनाजे होते हैं पढ़ें तो पढ़ने वाले की कोशिश होती है, लेकिन मेरा यकीन है ये मेरे वालिद गिरामी का जनाजा पढ़ने वाले के लिए भी सादत है और उसकी कोशिश का जरिया भी है और इनके लिए भी है। अल्लाहु अकबर Allahu Akbar
السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله قبل آخر دوبارہ پاس آ جائے قبل آخر ایکسائٹ بناؤ دیکھتے جاؤ تو بند ہو جاؤ قبل آخر دوبارہ پاس یار ادھر آ کے سورۃ فاتحہ کی بات کر سورۃ پاس ادھر گھوم دے ادھر دیکھتے جاؤ عامر رشیدی صاحب ایک تلا بناؤ نا یار دیکھتے جاؤ تو گزرتے جاؤ حبيب الله اسرا قالنا انني في بحر هم مغرق الحزن يدي ساحل لها اشكالنا في خمسة النطفي بها حر البغاء الحاكمة المصطفى والقلطلة وابناهما والفاتمة وصيا ذنب مني بسر سع ما مدده قبلائي دي مدده خابائي ايما مدده يا الله हम सब ने नमाज जनाजा अदा की अपनी पाक बारगाह में कबूल फरमा या अल्लाह अपनी शान के लायक सबको जो सवाब अता फरमा क़िबला उस्ताद जी मुकर्रम आपके दर्जात को बुलंद फरमा या अल्लाह आपके सहल दरवेश आलम दीन का सदका अपनी बारगाह रबूबियत में मकाम कबूलियत अता फरमा अल्लाहुम्मा इग़फिर लिहय्यिना व मय्यितिना व शाहिदिना व गाइबिना وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان ما ينفر گناہ کے تو دریائے رحمتی جائے کہ فضل تستچے باشد گناہ ما وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه وزينة فرشه وقاسم رزقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين यार तनिया